Good morning, class first. Class, this is your maths book and we have started chapter 7, addition and subtraction up to 20, in which we learn addition and subtraction problem till number 20, okay? So, we all have completed page number 54, 55 and 56. So, now today we'll complete page number 57 and 58. 57 page number is based on using the number line for addition. Class, in this question, you have a number string, okay, number line, okay, and you will use it and solve the addition problem. You can use a number line for addition. Look at this sum, okay, sum is addition problem, okay. To start, jump on number 6, okay, how to solve this by using number string? Firstly, you will start. To start, jump on number 6. Firstly, you have to take jump on the first number. First number is 6. So, we will start a jump from 0 to number 6. Pehle jo first number hai na, aap us pe jump karoge. 0 se start karoge, 1 se nahin. 0 se start karoge, seedhe jo first number diya hai, us pe jump karoge. After then, place your finger on 6. First number and move the finger 7 step forward. Okay, then what is the second number is 7. So after 6, you have to take 7 more step. Okay, 7 steps forward after 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 steps ho gaya na forward. Ab aap kis number pe ho? 13 pe ho. So, 6 plus 7 is equal to 13. Answer is 13. Clear? How to solve it? Firstly, you will take a jump of the first number. Then after, take second number steps forward. Jo bhi second number hai, utna number aap aage forward kar doge. So, ready to solve it? Question is, now use the number line to add the following. This is a number line. Or you have to solve this question. First question is 7 plus 8. So, firstly, the first number is 7. So, firstly, we will take a jump of 0 to 7. Okay? Then, 8 more steps. Okay? 8 steps forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Write also the number here. 3, 4, 5, 6, 7, 8. So now, at this time, at which number you are? 15. So 7 plus 8 is equal to 15. Okay? Next question. 10 plus 9. So firstly, take a jump on the first number. First number is 10. So start jumping from 0 to 10. Okay, and second number is 9, so you have to take 9 steps forward. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Write number also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so now at this time, at which number you are? 19. So 10 plus 9 is equal to 19. Okay. Next, 8 plus 8. So the first number is 8. So firstly, take a jump from 0 to 8. Okay. Then you have to take 8 steps forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, or 8. Okay, write number also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So now, at this time, at which number you are? 16. So 8 plus 8 is equal to 16. Clear? And last one, 9 plus 6. So firstly, take a jump on 9 number. 0 to 9. Okay? Then take 6 forward a step. 1, 2, 3, 4, 5,
सिक्स हो गया, सिक्स. ओके दिस वन नॉट. तो राइट ऑल्सो नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6. ओके सो नाउ आफ्टर टेकिंग 6 स्टेप फॉरवर्ड, एट विच नंबर यू आर 15. सो 9 + 6 = 15. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस इज पेज नंबर 58. ओके इन दिस एडिशन बाय काउंटिंग फॉरवर्ड. ओके यू कैन एड नंबर्स बाय काउंटिंग फॉरवर्ड ऑन अ नंबर स्ट्रिप. एग्जांपल, एड 7 and 8 यूजिंग अ नंबर स्ट्रिप. क्लास, इन दिस क्वेश्चन देयर इज अ नंबर स्ट्रिप लाइक द बिफोर पेज, बट इन दिस क्वेश्चन फर्स्टली यू विल कम ऑन द फर्स्ट नंबर डायरेक्टली. डायरेक्टली यू विल कम ऑन द फर्स्ट नंबर, जस्ट लाइक हियर फर्स्ट नंबर इज 7. ओके सो विल मेक अ सर्कल और मेक मार्क ऑन द फर्स्ट नंबर, देन टेक फॉरवर्ड स्टेप द सेकेंड नंबर. सेकेंड नंबर इज 8, सो टेक 8 स्टेप्स फॉरवर्ड, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. क्लियर हाउ टू डू दिस क्वेश्चन? सो आफ्टर टेकिंग 8 स्टेप्स मोर, एट विच नंबर यू आर 15. सो 7 + 8 = 15. ओके इसमें क्या करना है, जो आपका फर्स्ट नंबर है ना, पहले उस पर पॉइंट कर लो, उसके बाद जो सेकेंड नंबर है उतना नंबर आप फॉरवर्ड आगे बढ़ जाओ. ठीक, जैसे यहाँ पे 7 नंबर फर्स्ट था, अब हम 8 नंबर सेकेंड है, तो एक स्टेप हम फॉरवर्ड लिए. अब जिस नंबर पे हम पहुंचे वो आपका आंसर हो गया. किस नंबर पे पहुंचे थे हम लोग? 15 पे ना. तो 15 क्या हुआ? आंसर हुआ 7 + 8 = 15. इस क्वेश्चन को ऐसे ही करना है. रेडी? एड दिस नंबर्स बाय काउंटिंग फॉरवर्ड, जस्ट लाइक 2 + 8. सो फर्स्टली पॉइंट ऑन द 2 नंबर एंड सेकेंड नंबर इज 8. सो 8 मोर स्टेप, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. सो एट आफ्टर टेकिंग 8 स्टेप्स फॉरवर्ड, एट विच नंबर यू आर 10. सो 10 इज द आंसर. ओके नेक्स्ट, 7 + 5. सो फर्स्टली स्टार्ट विथ 7. ओके 7, देन 5 स्टेप्स फॉरवर्ड, 1, 2, 3, 4, 5. ओके सो आफ्टर टेकिंग 5 स्टेप्स मोर, एट विच नंबर यू आर 12. सो हियर 12 इज द आंसर, 7 + 5 = 12. नेक्स्ट, 8 + 9. सो फर्स्टली पॉइंट ऑन द 8, देन सेकेंड नंबर इज 9. सो 9 मोर स्टेप्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ओके सो आफ्टर टेकिंग 9 स्टेप्स फॉरवर्ड, एट विच नंबर यू आर 19. सो हियर यू विल राइट, सॉरी 17. सो हियर यू विल राइट 17. ओके 8 + 9 = 17. क्लियर? नेक्स्ट, 10 + 4. सो क्लास, इन दिस क्वेश्चन देयर आर 2 डिजिट नंबर. सो फर्स्टली सॉल्व द 1 डिजिट नंबर, 0 + 4. ओके दिस इज 0 एंड टेक 4 स्टेप्स फॉरवर्ड, 1, 2, 3, 4. सो एट विच नंबर यू आर 4. सो हियर यू विल राइट 4 एंड हियर अलोन 1, देयर इज नो नंबर हियर. सो 1 का 1 आप लिख दोगे, कुछ लिखने की जरूरत नहीं है. क्लियर? नेक्स्ट, 14 + 5. सो फर्स्टली सॉल्व द वंस पोजिशन नंबर, 4 + 5. दिस इज 4 एंड टेक 5 स्टेप्स फॉरवर्ड, 1, 2, 3, 4, 5. एट विच नंबर यू आर 9. सो हियर यू विल राइट 4 + 5 = 9 एंड 1 1, बिकॉज हियर देयर इज नो नंबर, सो 1 का 1 ही लिख दोगे. नेक्स्ट, 11 + 6. सो फर्स्टली सॉल्व द वंस पोजिशन नंबर, 1 + 6. दिस इज 1 एंड टेक 6 स्टेप्स मोर, 1, 2, 3, 4, 5, 6. एट विच नंबर यू आर 7. सो हियर यू विल राइट 1 + 6 = 7.
और जो वन है वन का वन ऐसे लिख देना है. आंसर है 17. नेक्स्ट 12 + 7. सो फर्स्टली सॉल्व द वंस पोजिशन नंबर. 2 + 7 दिस इज 2 एंड 7 स्टेप्स फॉरवर्ड. 1 2 3 4 5 6 7. ओके आंसर इज 9. सो 2 + 7 इज इक्वल टू 9 एंड 1 1. ओके आंसर इज 19. नेक्स्ट 7 + 0. सो क्लास वेन एवर यू एड 0 इन एनी नंबर देर इज नो चेंज. सो 7 0 7. ओके एंड 1 1. आंसर इज 17. एंड नेक्स्ट लास्ट वन ऑफ द डे 15 + 3. सो फर्स्टली सॉल्व द वंस पोजिशन नंबर. 5 + 3 दिस इज 5 देन 3 मोर 1 2 3. सो एट विच नंबर यू आर 8. सो हियर यू विल राइट 5 + 3 = 8 एंड 1 1. ओके आंसर इज 18. सो क्लास इट्स इनफ फॉर द डे. विल कंटिन्यू द सेम चैप्टर टुमारो ऑल्सो. सो थैंक यू.